أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوب حاضرین ہم یہ شما دوستان و عزیزان شب ہمیں دوستان پہ خیر شب شما دوستان پہ خیر زندگی آرامی داشتے باشید شما ہم چنین سلامت باشید عبیر حسن سلام خوب هستی شما؟ بله خوب هم شما عبیر حسن سلام بله من خوب هم شما خوبی؟ خوب هم متشکرم شب شما بخیر شب شما هم بخیر شغل شما چیست؟ بله عبیر حسن شغل شما چیست؟ شغل شما چیست؟ شغل شما چیست؟ یعنی شما چه کاره هستی؟ شما چه کاره हस्ती मन दानिश्यू हस्ता हाँ देखिए शुगल कहते हैं काम को शुगले शुमा चीज आपका क्या काम है यानी आपका पेशा क्या है जिसको हम ये वर्ड भी यूज कर देते हैं शुमा चिकारे हस्ती या ये इस तरह से पूछ लेते हैं शुगले शुमा चीज शुगले दूसरे शुमा चीज शुगले पिदारे शुमा चीज शुगले मुतवज्जे शुदी दोस्तान عبیر حسن شغل شما چیست؟ شغل من دانشجو هست نه بگید من دانشجو هستم من دانشجو هستم بله شغل من یا گئی شغل من طلبگی هست یا بگید من طلبه هستم من طلبه هستم شغل پدر شما چیست؟ شغل پدر شما چیست؟ پدر من مهندس است. من باز نشست نظامی است. بله باز نشست. بله بگید کار سرباز باز نشسته. سرباز باز نشسته. سرباز یعنی افسر کو سرباز یعنی آقا وہ سولجر نہیں ہے ایکس وارنٹ آفیسر فوجی وہ سب اس طریقے کے لوگ سرباز ہی کہلاتے ہیں متوجہ شدی بلی آگا تفسیر فاتحہ میں سلام شما خوب ہستی وعلیکم السلام بلی من خوب ہم شما خوبی خوب ہم متشکرم خانواده شما خوب هستن بلی آنا خوب هستن خوش می گذرد خانواده شما آنا خوب هم خوش می گذرد بلی زندگی خوش می گذرد بله خب شما چه شغل شما چیست؟ بله شغل شغل شما چیست؟ شغل شما چیست؟ من طلبه هستم من طلبه هستم من دان من طلبه هستم خب شغل پدر شما چیست؟ پدر من کارمند است. بله. فامیل شما چیست؟ فامیل شما چیست؟ بله. آقا یعنی آقا اس کتاب کا میرا پہلا دن ہے. فیملی فیملی تفسیر فاطمہ تب پہلا دن ہے اس کتاب کا آپ کا؟ بھلے آقا نہیں تھا. جی؟ نہیں نہیں تھا. خیلی خوب. بله خوب شدی تو ازرا بطول سلام شما خوب هستی؟ وعلیکم سلام آقا بله من خوبم شما خوبی؟ خوبم متشکرم خانواده شما خوب هستن؟ الحمدلله نام خوبم خانواده شما چه خبر؟ نام خوب هستن شما شغل شما چیست؟
من طلبه هستم. فامیل شما چیست؟ فامیلیش فامیلی فامیلی یعنی فامیلی نیم فامیلی. من حسینی هستم، من شرما هستم، من ورما هستم، من بله نقبی هستم، من زیدی هستم، من حسینی. بله مثلا جو فامیلی نیم لگاتے ہیں من جیسے عظیم عباس چودری، فامیلی شما چیز فامیلی من چودری هست، فامیلی من فامیلی من چودری هست، چودری هست. بله فامیلی من فامیلی شما چیز فامیلی من حسینی است، حسینی است. فامیلی من نقوی است. فیملی نیم، فیملی نیم. متوجه هستیم؟ بله بله بله. بعض لوگ ملک لکھتے ہیں، ملک ملک. بله فامیلی من ملک است، ملک. بله فامیلی، بله فامیلی آقای راغب آزمی است، آزمی است. یا بله آزمی، آزم بله آزمی لگاتے ہیں مثلا. متوجه هستی دوستان؟ خانم حسینی، خانم بهشتی، آقای چودری، آقای بله دیگه. متوجه هستی دوستان؟ بله متوجه شدم. کور بله آقای راغب میگه و آقای راغب بله. متوجه شدی؟ بله خوب. حفیظ سلام خوب هستی؟ بله من خوبم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوبم. شغل شما چیست؟ من دانشجو هستم. فامیلی شما چیست؟ فامیلی من خان است. بله من خان، بگی خان هستم یا فامیلی من خان است. بله شغل پدر شما چیست؟ پدر من مغازه دار است. بله متوجه شدید دوستان؟ بله آقا. همه دوستان بله سلام، شما خوب هستی؟ علیکم السلام. بله من خوب هستم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ آنا خوب هستم. خانواده شما خوب هستن؟ آنا خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستن. خوش میگذرد؟ بله خوش میگذرد. انشاءالله وقت خوبی داشته باشید. شما هم همچنین سلامت باشید، زنده باشید. بله خوب. خوب شما شام خوردی؟ بله من شام خوردم. چه خوردی؟ من مرغ و نان خوردم. خوشمزه بود؟ بله خیلی خوشمزه بود. شغل شما چیست؟ من دانش آموز هستم. بله خیلی خوب. فامیلی شما چیست؟ ما عابدی هستیم. بله ما عابدی هستیم. ما آبدی هستیم. خیلی خوب. ارشیا فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام علیکم آقا. و علیکم السلام. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستم آقا. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ انا خوب هستم آقا. خانواده شما چه خبر؟ انا خوب هستم ممنون. بله شما اهل کجا هستی؟ من اهل هند هستم. خوب شغل شما چیست؟ من خانه‌دار هستم. شغلش بله من خانه‌دار هستم. من خانه‌دار هستم. خوب دوستان چون آج کیونکه نیا درس ہے تو پہلے ورڈز لکھ لیں ورنہ رہ جائیں گے درس سے.
चहारूम। हमें एक उस्ताद दे रवि सी, क्योंकि वर्ड्स रह जाएंगे अगर आज वर्ड्स लिखते हैं फिर प्रैक्टिस करते हैं। वाले मुदीर, आज तौसीफ के बारे में है, मगर पहले मैं पहले सिफत बता दूं आपको। अभी चौथी किताब में मैंने यही बातें समझाई हैं, पहली में भी समझाई थी, फिर आपको भी समझा दूं। जरा गौर कीजिएगा, सारा टाइम इसमें निकल जाएगा नहीं तो। बहरहाल चलिए मैं आपको बता देता हूँ, तरकीब किसे कहते हैं? तरकीब। उर्दू नहीं पढ़ रही है मैम आप, तरकीब। जोड़ना। किसने कहा जोड़ना? तरकीब कहते हैं मिलाने को, जोड़ने को। किसे कहते हैं? जोड़ने को, मिलाने को। मुरक्कब, मुरक्कब इसी से बना है, मुरक्कब। मुरक्कब यानी मिलाना। फारसी में तरकीब दो तरह की होती है। तरकीब का मतलब क्या है? दो वर्ड्स को आपस में मिलाना। दो वर्ड्स को आपस में मिला। फारसी में दो तरह की तरकीब पाई जाती है। कितनी? दो तरह जी। तरकीब वस्फी, तरकीबे वस्फी तरकीबे इजाफी। दोनों तरकीबें क्या है, इसमें क्या क्या सिमिलरिटी है? दोनों में दो वर्ड्स को एक किया जाता है। दोनों में दो वर्ड्स को एक किया जाता है। जी, तरकीबे वस्फी में जब दो वर्ड्स को एक किया जाता है तो जो दो वर्ड्स हैं उसमें एक मौसूफ होता है, एक सिफत होती है। क्या होता है? एक मौसूफ, जिसकी क्वालिटी, एक कोई चीज होती है या इंसान, और एक उसकी क्वालिटी जिसे एडजेक्टिव कहते हैं। क्या कहते हैं इंग्लिश में? एडजेक्टिव। ठीक है, मिसाल के तौर पर आप देखिए क्या है ये किताब, क्या है किताब। ये क्या है? दो वर्ड्स है, किताब है, एक जदीद है। जदीद है, ठीक है। अब इन दोनों को मिलाना है। देखिए, किताब अलग वर्ड है, इसका कोई इससे ताल्लुक नहीं है। जदीद एक अलग वर्ड है, इसका कोई आपस में ताल्लुक नहीं है। ताल्लुक बरकरार करने के लिए दोनों को मिलाना पड़ेगा। मिलाते कैसे हैं? किताब का देखिए अलग वर्ड था जदीद एक अलग वर्ड था। लेकिन अब काका मुझे समझ में नहीं आया। किसे समझ में नहीं आया? ये मुझे तरकीब के बाद इसके जो दो पार्ट्स के ना, ये समझ में नहीं आया। आपका नाम? किरदार फातिमा। किताब एक अलग वर्ड है। किताब का दुनिया में कितने वर्ड है? किताब, कॉपी, पेंसिल, ये सब चीजें हैं ना, अलग वर्ड है जी। छोटा मोटा, काला गोरा, मोटा पतला, ये क्या है? ये सिफत है, ये अलग वर्ड है। दो वर्ड को एक किया जाता है जिसमें एक वर्ड चीज या इंसान होता है और दूसरी उसकी क्वालिटी या सिफत होती है, अच्छाई बुराई की होती है। अच्छाई बुराई, इंग्लिश पढ़ी होगी आपने, एडजेक्टिव बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एडजेक्टिव बोलते हैं।
किताब एक अलग वर्ड था, जदीद एक अलग वर्ड था, जदीद यानी न्यू। आगा ये समझ में आ गया, लेकिन ये जो तरकीब का वो दो मतलब तरकीब को आपने दो उसमें डिवाइड किया है ना, ये समझ में नहीं आया। मैंने ये कहा फारसी जबान में दो वर्ड को एक किया जाता है कभी कभी, फारसी जबान में, हालांकि फारसी में नहीं हर जबान में, फारसी में नहीं हर जबान में दो वर्ड्स को, वरना अगर ये हर जबान में ना होता तो इंग्लिश में एडजेक्टिव कहां से आ गया, वहां भी जी जी तो आगा न्यू बुक, न्यू बुक, न्यू अलग है बुक अलग है, हिंदी में भी हर जबान में। तो दो वर्ड्स को एक किया जाता है, मिलाया जाता है, और वो जो दो वर्ड्स आपस में मिलते हैं तो बास टाइम वो तरकीब वस्फी होते हैं मिले हुए, यानी मौसूफ सिफत कहलाते हैं। जैसे ये किताब अलग वर्ड था, जदीद अलग वर्ड था, मिला दिया किताब जदीद। तो किताब यहाँ मौसूफ है, इसकी क्वालिटी बयान की गई है, किताब की क्वालिटी क्या है, किताब न्यू किताब, न्यू किताब, न्यू किताब, ठीक है। लेकिन तरकीब इजाफी में भले आगा तरकीब यानी मिलाना, ये जो मिलाना है कभी, ये जो दो कलमों को एक किया जाता है, देखिए तरकीब यानी मिलाना, वस्फी यानी तरकीब वस्फी यानी ऐसा दो वर्ड्स को मिलाना कि जिसमें एक मौसूफ हो दूसरा सिफत हो, दूसरा उसकी क्वालिटी हो। अब क्वालिटी आप जानते हैं अच्छी भी होती है बुरी भी होती है जी। भले भले भाई, अब वो वास्ते इंसान की निगाह पे माशरे से पता लगता है, बाज लोग काले होने को बुरा समझते हैं, बाज लोग काले होने को अच्छा समझते हैं, बाज काले कलर को अच्छा समझते हैं, बाज ब्लैक कलर को बुरा समझते हैं, बाज तो इंसानों के ऊपर, काला गोरा नीला पीला हरा मोटा पतला लंबा चौड़ा हरा नीला, ये सब क्या है, ये क्वालिटीज हैं, सिफत हैं, क्वालिटीज हैं, सिफत हैं। तो दो वर्ड्स को जब एक किया जाए, अगर उनमें एक क्वालिटी हो और एक वो हो कि जिसके अंदर वो क्वालिटी पाई जा रही है, तो वो तरकीब तरकीब वस्फी कहलाती है। जैसे मिसाल के तौर पर हमारे पास दो वर्ड्स हैं किताब और जदीद, हमने दो को मिलाया तो इन दो में एक क्वालिटी है और एक वो है जिसके अंदर ये क्वालिटी पाई जा रही है, पाई पाई जा रही है। मैं अभी कहूं दुख्तर यानी लड़की, लागर यानी पतली, दुख्तर लागर, तो दुख्तर अलग वर्ड है, लागर पतला होना थिन होना अलग वर्ड है, लेकिन दोनों को मैंने मिला दिया, दुख्तर लागर थिन लड़की पतली लड़की। तो अब इस तरकीब में एक क्वालिटी है एब्जेक्टिव क्वालिटी है और एक वो है जिसके अंदर ही क्वालिटी पाई जा रही है, पाई जा रही जी। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि फारसी में जब दो वर्ड्स मिलते हैं उनमें एक क्वालिटी और एक जिसके अंदर वो क्वालिटी पाई जा रही वो नहीं है, बल्कि एक चीज को दूसरी चीज की तरफ निस्बत दी जा रही है, उसकी तरफ निस्बत दी जा रही है। मिसाल के तौर पर किताब ही ले लीजिए, किताब ही ले लीजिए, किताब अलग वर्ड है, शुमा एक अलग वर्ड है, मैंने मिला दिया किताब शुमा, किताबें बोलिए तो इन दो वर्ड्स में, इन दोनों वर्ड्स में भी तरकीब है, नहीं है, दोनों को मिलाया है, एक किया है, जोड़ा है, यहाँ भी जोड़ा है, यहाँ जब जोड़ा था तो इसमें एक क्वालिटी थी, अरे वो था कि इसके अंदर ही क्वालिटी पाई जा रही है, यहाँ पर दो को एक जोड़ा है, लेकिन इसमें एक चीज को दूसरे का बनाया है, एक चीज को दूसरे की तरफ निस्बत दे दी है, जैसे किताब और शुमा हो गया, किताबे शुमा आपकी किताब, किताबे शुमा आपकी किताब, आपकी किताब। देखिए यहां पर तरकीब है या नहीं, तरकीब यानी मिलाना, तरकीब यानी दो वर्ड्स को मिलाना, दो वर्ड्स मिलाया है या नहीं मिलाया है, भले आगा यहां भी दो वर्ड्स को मिलाया है किताब और शुमा को, लेकिन दोनों मिलाने में फर्क है, यहाँ पर एक क्वालिटी है और एक जिसके अंदर ही क्वालिटी पाई जा रही वो है, लिहाजा इसको कहते हैं तरकीब वस्फी, क्योंकि एक सिफत है इसके अंदर और एक वो जिसके अंदर ही सिफत पाई जा रही है, यहाँ भी मिलाया है लेकिन यहाँ पर एक क्वालिटी नहीं है बल्कि एक चीज को दूसरी चीज की तरफ निस्बत दी है, किताब की निस्बत दी है दुनिया में, लेकिन आपकी किताब,
आपकी किताब है, किताब अहमद, अहमद की किताब। भले आगा अहमद की किताब। ये भी तरकीब है, ये भी तरकीब है। फर्क कहाँ है? दोनों सिमिलैरिटी कहाँ कहाँ है? दो दो जगह सिमिलैरिटी है। क्या यहाँ भी दो वर्ड्स को एक किया है, यहाँ भी दो वर्ड्स को एक किया है? जी भले आगा किताब जाती है तो मिलाती कैसे है आप? भले अल्लाह कैसे मिलाती है? अगर आपकी किताब फट जाती है, पेज फट जाता है तो जोड़ते हैं, तार जोड़ करती है। तो जोड़ने का तरीका होता है, चीज होती है जोड़ने की। अगर लकड़ी की चीज है तो कील, कागज की चीज है तो टेप वगैरह। लेकिन अगर ये वर्ड्स को जोड़ना हो तो कैसे जोड़ा है? तरकीब से। मतलब जो चीज तरकीब, जो चीज सामने वो नहीं बोल रहे आपको, जेर नहीं दिख रहा आप लोगों को। किताब किताब अहमद की किताब, जहरा के पापा, जहरा की अम्मी। जी तो ये तरकीब फारसी में कभी कभी दो वर्ड्स को। डॉक्टर आप अपना माइक ऑफ कर लीजिए, बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस कर रहे हैं। जी किसका माइक डिस्टर्ब था? डॉक्टर नाम से जो। जी जी तो फारसी में दो वर्ड्स को एक मिलाते हैं कभी कभी, और वो मिलाना नहीं तरकीब देना। और ये तरकीब दो तरह की होती है, कभी कभी वो दो वर्ड्स में से एक क्वालिटी होती है और एक वो कि जिसके अंदर क्वालिटी पाई जा रही है। तो उस तरकीब को, उस मिलाने को कहते हैं तरकीब वस्फी। उसमें एक मौसूफ होता है जिसके अंदर क्वालिटी है, और उस क्वालिटी को कहते हैं सिफत। इस तरकीब में एक को मुजाफ कहते हैं जिसकी इजाफत दी गई है, निस्बत दी गई है। किसकी तरफ? अहमद की तरफ, किताब अहमद या किताब शुमा आपकी तरफ, आपकी किताब। समझ में आया? भले आगा ले लीजिए, लिख लिया आगा। स्क्रीनशॉट लिया? भले आगा ले लिया। भले हमने पढ़ लिया कि तरकीब दो तरह की होती है, तरकीब वस्फी, तरकीब ज़र्ब। तरकीब देखिए मेन चीज है, तरकीब वर्ड समझ लीजिए आप। तरकीब यानी मिलाना, जोड़ना। फारसी में दो वर्ड्स को जोड़ा जाता है, अगर इन दो वर्ड्स को एक किया जाए और इनमें एक क्वालिटी हो और ये क्वालिटी जिसके अंदर पाई जा रही है वो हो, तो ये जोड़ना कहलाता है तरकीब वस्फी। एक होगा मौसूफ, एक होगा सिफत। उसमें जिसके अंदर जो क्वालिटी है वो सिफत कहलाएगी, और जिसके अंदर ये क्वालिटी पाई जा रही है वो उसे मौसूफ कहेंगे। और अगर दो वर्ड्स को मिलाते हैं, एक वर्ड उसमें से उसकी दूसरे की तरफ निस्बत दे देते हैं, खाहरे शुमा। खाहर एक अलग वर्ड है, इस बहन की निस्बत मैंने आपकी तरफ दे दी, आपकी बहन। तो खाहरे शुमा में खाहर एक प्यारी मुजाफ जिसकी निस्बत दी है दूसरे की तरफ, और वो दूसरा कहलाएगा मुजाफ इलैह, उसकी तरफ निस्बत दी गई। ठीक है? तरकीब दो तरह की होती है, वस्फी और इज़ाफ़ी। लेकिन तरकीब जो होती है इसका फेविकॉल क्या है? इसका नहीं, हर जगह ज़ेर नहीं होती है। अलामत इज़ाफ़े जी या तो या होगी। क्या होगी? या कहीं पे तो मौजूद होगी, लिखी जाएगी, पढ़ी भी जाएगी। कहीं पे लिखी नहीं जाती है, पढ़ी जाती है। अभी देखिए ये या कहीं पे लिखी जाएगी, जाहिर होगी, लिखी जाएगी, पढ़ी भी जाएगी, जाहिर होगी।
जाहिर कहां होगी? जब। देखिए एक मौसूफ होता है सिफत मौसूफ में और एक मुजाफ मुजाफ, देखिए अलामतें दोनों की सेम है, तो सिमिलैरिटी क्या है तरकीब वस्फ और इजाफी में? दो चीज सिमिलर है, दो चीज सिमिलर है, क्या? दोनों को मिलाया जाता है, दो को एक किया जाता है दोनों में, तरकीब वस्फ में, तरकीब इजाफी में भी। और दूसरा क्या सिमिलर है? दोनों को जोड़ने का फेविकॉल एक है, जेर और या। फर्क कहां है? फर्क यहां है कि उसमें एक क्वालिटी होती है और एक जिसके अंदर वो क्वालिटी पाई जा रही है वो होता है, और इसमें एक चीज की दूसरे की तरफ निस्बत दी जाती है। लिहाजा अगर यहां पे इजाफत की निशानी कहा जा रहा है तो तरकीब वस्फी में भी तरकीब इजाफी में भी, या तो या होगी वो या जाहिर होगी, या तो कब? जब मौसूफ सिफत मौसूफ में से मौसूफ ले और मुजाफ मुजाफ ले में से मुजाफ में, मुजाफ के आखिर में, आखिर में बोलिए नंबर एक अलीफ हो, अलीफ वाओ, जैसे अलीफ वाओ गोल, बाबा में अलीफ है, अलीफ वाओ ये है जी, सिफत है इसकी, बाबा ये मेहरबान, बाबा ये मेहरबान, देखिए या के जरिए से जुड़ा, बाबा अलग वर्ड था, मेहरबान अलग वर्ड था जी, बाबा ये अहमद, बाप, ये दो मिसालें क्यों दी मैंने? एक बाबा अहमद के बाबा है, एक अहमद के बाबा, दो वर्ड्स को जोड़ा है ये के जरिए से, यहाँ भी दो वर्ड्स को जोड़ा है ये के जरिए से, लेकिन यहाँ पे क्वालिटी है मेहरबान होना, अगले वाला वो एक मौसूफ से और बेमिन नून बना रहा है, मुजाफ लोग दोनों अलग अलग है, बाबा की और यहाँ पे नस्बत अहमद की तरफ दी जा रही है, यहाँ पे कोई क्वालिटी नहीं है सिफत की, यहाँ पे कभी अहमद का सिफत सोचे, अहमद के पापा होना नहीं, मेहरबान होना क्वालिटी है, और ये देखिए ये भी तरकीब है, ये भी तरकीब है, यहाँ भी बाबा को मिलाया है, यहाँ भी दोनों को मिलाया, लेकिन फर्क है ये तरकीब वस्फी है, ये तरकीब इजाफी है, इजाफी है, नंबर एक या तो अलीफ हो, नंबर दो जब मौसूफ मौसूफ और मुजाफ के आखिर में वाओ, क्या हो? वाओ क्या है? दानिश जू, किसे कहते हैं दानिश जू? स्कूल स्टूडेंट, कॉलेज स्टूडेंट। मौसूफ बनाऊ इसे, मुजाफ बनाऊ इसे, तो मौसूफ बनाऊ तो इसकी सिफत लाऊ नहीं, दानिश जुए होशियार स्टूडेंट, बाहुश, देखिए यहाँ भी या के जरिए से जोड़ा मैंने जी, दानिश जुए मदरसे, मदरसे का स्टूडेंट, यहाँ भी मैंने या के जरिए से जोड़ा, काय के जरिए से जोड़ा, या मदरसे, तो अगर अगर मौसूफ हो चाहे सिर्फ तरकीब वस्फी हो चाहे तरकीब इज़ाफ़ी हो, तरकीब वस्फी में मौसूफ, तरकीब इज़ाफ़ी में मुजाफ, मुजाफ के आखिर में अगर अलिफ हो या वाव हो या गोल है नाखाना, ना एक मिनट, मौसूफ हे मौसूफ और मुजाफ के आखिर में ना पढ़ी जाने वाली है, ना पढ़े जाने वाली है, देखिए बास कलिमात ऐसे होते हैं जिनके आखिर में बोल है होती है लेकिन वो पढ़ी नहीं जाती, लेकिन वो पढ़ी नहीं जाती, खाने खाने मदरसे मदरसे है में लेकिन पढ़ी नहीं जाती। देखिए अब मैं बोलूं खाने ये
बुजुर्ग बड़ा घर खाने खाने पिता जैनब जैनब का घर जैनब का घर ठीक है। यहाँ भी मैंने खाने और बुजुर्ग दो वर्ड को या के जरिए जोड़ा, यहाँ भी खाने और जैनब को या के जरिए जोड़ा, दोनों में जोड़ा है लेकिन ये जोड़ा वस्फी कहलाता है, ये जोड़ा इजाफी इजाफी। तो ये तीन मकाम ऐसे हैं कि जहां पर इजाफत की निशानी जब दो वर्ड्स को जोड़ा जाता है, तरकीब कह लीजिए, तरकीब अलामत तरकीब कह लीजिए, अलामत तरकीब कह लीजिए, आपके लिए आसान करूं। तो तरकीब की जो निशानी है जो जोड़ा जाता है, या तो या के जरिए से जोड़ा जाएगा, या और ये या कहीं पे जाहिर होगी कब कब तो कहीं पे पोशीदा मौसूफ या मुज़ाफ़ के आखिर में या तो अलिफ हो या वाव हो या गोल वाली है या हां वाली हो, तो इजाफत जब दो कर उस वक्त जोड़ा जाएगा तो या के जरिए से जोड़ेंगे, अब वो या लिखी जाएगी। लेकिन एक दफा ऐसा होता है, कैसा होता है, मैं ऐसे सीधा लिखिएगा, मैं टेढ़ा कर दूं क्योंकि मेरे पास जगह नहीं है। या पोशीदा, या पोशीदा कब होगी, या पोशीदा कब होगी, जब जब मौसूफ और मुज़ाफ के आखिर में पहले से ही या मौजूद हो, पहले से ही या मौजूद। देखिए संदली या कूरी याद है, कूरी कूरी पहले पहले आगा चेतली चेतली उसमें या है, कूरी में संदली में भी या है। अब मैं इसको मौसूफ बनाऊं, संदली है सफीद, संदली है सफीद, तो वाइट कुर्सी, तो ये भी तरकीब है मिलाया है, और यहाँ भी संदलिये संदलिये अहमद अहमद। अब मैंने कुछ संदली सफीद, संदली अहमद अहमद, संदलिये सफीद, संदलिये अहमद, संदलिये संदलिये। तो ये लिखी नहीं गई, पढ़ी गई। तो यहाँ पर या लिखी भी गई पढ़ी भी गई, या जाहिर है लेकिन ये यहाँ पे या पोशीदा है, पोशीदा नहीं जा रही है, लिखी नहीं जाते। अब मेरे पास जगह नहीं है तो मैं इसको फिर से भी चढ़ा कर दूंगा, तो अलामत वो या तो जेर होगी या कसरा होगी, कसरा कसरा यानी जेर जेर ये कहा होगी, बाकी सब जगह, बाकी सब जगह, बाकी सब जगह, सब जगह। सब जगह का मतलब ये नहीं है कि कहीं भी, सब जगह का मतलब जब दो वर्ड्स को मिलाया जाएगा, जब तरकीब जाएगी। इन मकामात के अलावा, इन मकामात के अलावा कौन से मकामात, इन मकामात या के मकामात, इनकी जगह या लिख दीजिए, इनकी जगह या के मकामात की जगह। तो या के कितने मकाम हुए, चार, या के कितने मकाम हुए, चार। को मिलाते हैं तो या से मिलाएंगे चार मकामात पर, कब, जब मौसूफ या मुज़ाफ़ के आखिर में या तो अलिफ हो या वाव हो या गोल है हो ना पढ़ी जाने वाली या हो। फर्क यह है कि तीन जगह पे या लिखी भी जाएगी पढ़ी भी जाएगी, एक मकाम पे लिखी नहीं जाएगी पढ़ी जाएगी, बाकी जगह जब जोड़ेंगे इसके अलावा तो जेर से जोड़ेंगे। किताब अहमद, किताब दफ्तर मन, दफ्तर बुजुर्ग, दफ्तर सफीद, मैंने खुदकार शुमा, खुदकार तिर्मिज, ठीक है, वहां पे जेर आएगा सब जगह। मुतवज्जो शुदी दोस्तान, समझ में आया है नहीं, सुनना बार बार, देखना बार बार करना, और ऐसे ही आप बहुत से वर्ड्स लेके कल 10-15 जोड़िएगा, 10-15 जोड़ आपके होने चाहिए इजाफत वाले, 10-15 जोड़ होने चाहिए वस्फ वाले। देखिए बहुत आसान है, आपको 15 वर्ड्स निकालने हैं और 15 क्वालिटी लानी है, छोटा मोटा पतला लंबा चौड़ा काला नीला पीला हरा गुलाबी, अगर ये इससे जोड़ेंगे तो कहलाएगी तरकीब वस्फी, और अगर
किसी चीज की निस्बत मेरी किताब मदरसे का घर है, मेरा घर मम्मी का घर पापा का, मेरा भाई तुम्हारा भाई, उसकी कुर्सी उसकी पेंसिल तुम्हारी पेंसिल, ये सब क्या है? मेरी बहन तुम्हारी बहन, तरकीब इजाफी। एक चीज की निस्बत दूसरी तरफ देंगे तो वो तरकीब इजाफी कहलाएगी। ठीक है, मिटा दो इस दस में हालांकि तर्क सिफत के बारे में बताएंगे लेकिन मैंने पूरी तरकीब के बारे में बता दिया आपको। ठीक है, अब आप लीजिए ताकि फिर दस तमाम कर दें। मुदीर हमसाये, क्योंकि दस का नाम क्या है? तौसीफ अफराद, अफराद यानी लोगों की सिफत बयान करना। सिफत मुदीर मेहरबान, तिदारे मेहरबान, किताब बुजुर्ग, दुख्तरे लागर, लड़की का नाम तो पतली, दुख्तरे लागर, पिसरे चाक, चाक यानी मोटा, लागर यानी मोटा पतला, कूची छोटा, बुजुर्ग बड़ा, ये सब क्वालिटीज हैं, सिफत हैं। जीबा, किताबे जीबा, खूबसूरत किताब, मसंदर संदलिये जीबा, खूबसूरत कुर्सी। मुदीर, मुदीर मैंने विसी दोस्तान, मुदीर हमसाय मैंने विसी दोस्तान, या ना बोर तो नहीं हुआ? मैं लेगा, मैं लेगा, मैं लेगा, ना। बाकी आप मुझसे ना भी पूछे चलेगा, क्योंकि मैं तो दो घंटे भी अगर खड़ा रहूंगा ना पढ़ाता हुआ तो मुझे फिर भी बोर नहीं होगा, मुझे पढ़ाने का बड़ा गैस है। और मैं मुतमईन नहीं होता हूँ अपने पढ़ाने से, इसलिए मैं बार बार समझाता हूँ। हमसाये नहीं आगा, बहुत अच्छा समझाया। हमसाये देखिए, हमसाये में है आखिर में, लेकिन है पढ़ी नहीं जा रही। हमसाये मेहमान, मेहमान हमकार, हमकार जीबा पीर जवान, जीबा पीर जवान, अखमु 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 अखमु। अजीम साहब आपके यहाँ अजान हो रही है, बंद कर लीजिए माइक। अखमु अखमु खूब। मुदीर प्रिंसिपल, मुदीर यानी प्रिंसिपल। हमसाये नाइबर, नाइबर नेबर, नेबर पड़ोसी, नेबर मेहमान, नेबर मेहमान, गेस्ट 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 मेहमान, अतिथि मेहमान यानी अतिथि, अतिथि मेहमान, अतिथि। हम कहते हैं पार्टनर को, कोवर्कर, बोले कोवर्कर, कोवर्कर कोवर्कर कोवर्कर, पार्टनर बोलेंगे हम कोवर्कर, पार्टनर नहीं, पार्टनर नहीं। मिसाल के तौर पर मैं किसी काम करता हूँ और मेरे ऑफिस में मेरे साथ में और भी लोग काम करते हैं तो हमकार कहलाते हैं। कलीग, कलीग,
अपन साथ काम करने वाले जहन से निकल रहा था कलीग कलीग अब आप लिख लीजिए कलीग जीबा यानी खूबसूरत पीर पीर बूढ़ा या बूढ़ी बूढ़ा हाँ देखिए मर्द नहीं होते औरतें भी होती हैं बूढ़ी बूढ़ी जवान बूढ़ी जवान अखमू हाँ अखमू पता है किसे कहते हैं वाले आगा ये वर्ड तो बताने का ही नहीं है तो अक्सर बोला जाता है अखनु शुदे यानी बदखलाक हो गए अखनु शुदे अखनु सड़ू जिसे कहते हैं सड़ू सड़ू जैसे सड़ू का जवाब है खंडे रू यानी जो मुस्कुरा के मिलता है दूसरों से जो बाले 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 अच्छे से अखलाक के साथ उसे कहते हैं खंडे रू और जो सड़ू होता है सड़ू उसे कहते हैं अखमू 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 जिसे हम क्या कहते हैं बड़ा सड़ू आदमी है भाई किसी से सीधे मुंह बात ही नहीं करता मुंह बगाड़ के बात अगर रू जो होते बदमिजाज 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 बदखला मिटा दूं एक मिनट मुदीर को अक्खा भी कहा जा सकता है अगर मुदीर का क्या रहता मुदीर लास्ट वाला लास्ट वाला प्रिंसिपल अखमू यानी बदमिजाज प्रिंसिपल भी कहते हैं मुदीर यानी प्रिंसिपल और क्या कह रहे थे मुदीर को यानी मुदीर मैनेजर नहीं देखिए किसी भी चीज का हेड भी प्रिंसिपल भी होता किसी भी चीज का हेड और जिम्मेदारी संभालना जरूरी नहीं हेड मतलब हर डिपार्टमेंट का जो हेड होता है मुदीर कहलाता है हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जी खंदेरू खंदेरू खंदे अब देखिए खंदेरू खंदा मुस्कुराने को कहते हैं जो मुस्कुरा के मिलता है ज्यादा भी मुस्कुराना मत वरना बावला समझते हैं लोग जो मुस्कुराना ठीक है लेकिन जो हर वो बावले कहलाते हैं ठीक है खंदेरू खंदेरू खिजालती खिजालती देखिए मैं कह रहा हूँ नकल के साथ जी मैं कह रहा हूँ नकल तो काफी अच्छी उतार कौन मैं कह रहा हूँ कि आप तो नकल तो काफी अच्छी उतार लेते हैं खिजालती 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 मेहरबान आ चुकी खाना जी जी खा चुका शुक्रिया मेहरबान आपका माइक बंद कर शाहीन अपना कमहार कद उता कद बलंद कादियानी हाइट कादियानी हाइट कूता कहते हैं छोटे को कद कूता यानी छोटे कद का छोटे कद का लंबे कद का लंबे कद का लाई नहीं सकते खंदेरू खुश अखलाक खंदेरू खुश अखलाक खिजालती
शर्मिंदगी नहीं, शर्मिंदगी गलती करके होती है। पहले आवा पहले शर्मिंदगी गलती करके होती है, खिजालत ही नहीं, शाही जिसे कहते हैं, शाही शर्मिला शर्माना शर्मिली शर्मिला लड़के भी शर्माते हैं राबी भले शाहीन आपका माइक बंद करो, आपको टीवी चालू है। पुरहार्फ यानी मुझे देख लीजिए समझ जाएगी। पुरहार्फ ज्यादा बोलने वाले, कम हर्फ जो बहुत कम बोलता है, क्या बोलते हैं उसे? कम बोलने वाले, कम बोलने वाले, कम बोलने वाले। तत्पुता छोटी हाइट, छोटी छोटे कद का डिजाइन में। पस्ता कद, पस्ता कद, कद बुलंद लंबा कद, हाइट हाइट। बाप को नाम ना आगा, एक मिनट ना हो। बाकी जो आगे तरकीबें हैं वो मैं आपको पहले सिखा चुका हूँ। इसमें शुमा चीज शुगले शुमा चीज बताया था। शुगले शुमा चीज में आपका क्या पेशा है, काम क्या है आपका? शुमा चिकारे अस्ती बंदाने की बंदाने चुन अस्ती फामी फामी ये शुमा चीज फामी ये शुमा चीज फामी या नहीं फैमिली ने मन मन मालिक हस्ता ठीक है शुमा मालिक हस्ती बोले पहले फामिल कहते हैं। फैन बाजे आएगा ना फैमिली फैमिली नेम नकवी जैदी आदि शर्मा वर्मा सिंह खान नहीं सर जी रिजवी जी खान बाजे आएगा फैमिली में खान वादे नहीं फैमिली नेम जो फैमिली नेम ऐसा होता है जो पूरा खान के आगे लगता है आगे जो सर नेम होता है सर नेम सर नेम फैम वाले सर नेम जैसे अजीम अब्बास चौधरी हैं सैयद लखानी ये लखानी है ये लखानी जहरा खान जैसे दुर्रानी है जहरा खान दुर्रानी जैसे मासूमा समानी है समानी कुलदीप सिंह है सिंह फरीजा खान है फरीजा खान है हैदर हुसैन नकवी और राजीव फर्नीचर है मुतवज्जे शुदी दोस्तान हमें बोले बोले मुतवज्जे हालांकि ये जो नकवी जैदी आबदी है ये फैमिली नेम में नहीं आता है ये फैमिली नेम में नहीं आता ये तो बाप का नाम है ये तो सरनेम में नहीं आता है क्या जी सरनेम नहीं आता कुछ कर दे क्या ना कास्ट बतानी है ये कास्ट नहीं बतानी कास्ट नहीं बतानी कास्ट फैमिली नेम नहीं होता जैसे आप पूरे खानदान वाले अपने आगे नाम लगाने लगे मसलन जैसे उन्होंने दुर्रानी लगा दिया दुर्रानी जी जी या जैसे मसलन बहिष्टी लगा दिया पूरे यानी आप आपका हर घर का हर वर्ड के आगे जो वर्ड लगता है जैसे बहुत लिखते हैं हुसैनी हुसैनी मिर्जाई आगाजादे जैसे बहुत हमारे इंडिया में कम है लेकिन गुजरात में बहुत ज्यादा है ईरान में बगैर फैमिली के गुजरात में तो आप पहचान भी नहीं सकते हैं जब तक अजीम अब्बास के आगे चौधरी नहीं लगा देंगे तब तक इन्हें नहीं पहचानेंगे जैसे यहाँ पे हाँ बड़ी बड़ी अजीब फैमिली नेम है कुरकुर कुरकुर जो सैयद अपनी आगे लगाते हैं रिजवी नकवी हाँ ये फैमिली नेम यूज कर लेते हैं
हालांकि ये तो बाप का नाम है ना, तो अपने इमाम की नस्ल है। हाँ मगर हाँ वही है एक तरह से, ये भी सरनेम। मगर सरनेम अगर मैं आपको कह दूं ये सरनेम है तो लड़कियां तो आतंक उतार देंगी। वो शोहर अगर नकवी है तो नकवी लिखना शुरू कर देंगी अपने आप को, चाहे वो जैदी हो। देखिए जैद, कोई भी जैदी और आबदी नकवी नहीं लिख सकता, हराम है। बहुत से लोगों को मैंने देखा क्योंकि मेरे हस्बैंड नकवी है, मैं आबदी थी इसलिए मैंने नकवी लगाने लगा। तो ये फैमिली नेम नहीं है, ये बाप बदलना हो जाता है। फैमिली नेम सर नेम चेंज होता है लड़की का अगर हस्बैंड के साथ जाती है तो, शादी के बाद बाप चेंज नहीं होता है। मसला है, फतवा है, कोई आबदी जैदी नकवी नहीं लिख सकता, हराम है। ठीक है, बहुत लड़कियां आप लोग सब ध्यान दीजिएगा, ऐसा ना हो कि आप रिजवी हैं और शादी आपके हस्बैंड अगर नकवी हो तो शादी के बाद आप नकवी लगाने शुरू कर दें मसलन। नहीं, ये जायज नहीं है, ये जायज नहीं। ठीक है, ये कलमी है इसमें। बहुत सो को मैंने देखा, कई को मैंने समझाया भी। एक है नकवी है हमारे खानदान में, उनकी शादी हुई तो उनके हस्बैंड जैदी हैं, तो वो जैदी। मैंने कहा ये आप जैदी कब से हो गए, पापा कब चेंज हो गए आपके, मतलब नकवी हैं आप, दसवें इमाम की औलाद हैं, आपके बाप दादा दसवें इमाम है, वो नस्ल है आपकी, और जैदी की अलग है, ये जायज नहीं है। ये एक्चुअली इंडियन कल्चर उस हिसाब से वो लोग ऐसा करने लगी, और ये इस तरीके से बहुत ज्यादा चल रहा है और कोई इस बात को मानता भी नहीं है। कितना भी आप समझा, कितना भी समझा लीजिए, वो मुश्ताहिदीन ने हराम कहा है, जायज नहीं है। बाप थोड़ी बदला जाता है। यही कहती हूँ कि मेरे बाप की वल्दियत थोड़ी मेरी चेंज हो गई, अगर मैं कहीं मेरी उसमें शादी हुई है, मैं रिजवी हूँ, मेरे ससुराल नकवी है, तो मैं तो रिजवी रहूंगी, मेरा बेटा नकवी हो सकता है, मैं रिजवी रहूंगी। जी जी जी। खूब दोस्तान, इन दर्स तमाम शोध वसल्लल्लाहु मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन, सबसे ज्यादा गलतियां की जाती हैं, लिहाजा इसको बार बार सुन के प्रैक्टिस कीजिएगा। ठीक है, और पूरा दर्स पढ़ा दिया मैंने, ये समझ लीजिए, बस 11 से 20 तक की गिनती लिखवा दूंगा कल इस दर्स में दी है, बाकी पूरा दर्स पढ़ा दिया मैंने ये आपको, आप पूरा दर्स प्रैक्टिस करके आइएगा। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन, اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه، إن شاء الله موفق ومؤيد باشي، اللهم صل على محمد، خدا نگهدار شما، خدا نگهدار شما، جزاك الله خير.